तो दोस्तों बचपन से ही मुझे ड्रैगन बॉल जी कार्टून देखने का बहुत शौक़ था और यकीनन आपको भी होगा। और मेरा फेवरेट कैरेक्टर इनमें से ये वाला था। ओहो, ये क्या है? ये वाला। तो आज जब मैं गब्बर को देखने के लिए छत पर आया तो मेरे घर पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोल कर देखा तो चाचू एक नया सील मुर्गा लिए खड़े थे। इस सील मुर्गे को हम ऊपर छत पर ले गए और फिर हमने इसको बंद कर दिया और दाना पानी डाला और चाचू ने इसका नाम काला रख दिया। इसको हमने अभी बंद कर दिया। कल इसका नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।